एक छोटा बंदर उछल कूद करते हुए एक दुकान पर पहुंच गया। शरारत में उसने कुछ केले चुरा लिए और भागने लगा। दुकानदारों ने उसे देखा और शोर मचाना शुरू कर दिया। गुस्साए लोगों ने छोटे बंदर को पकड़ने के बजाय उसके पापा बंदर को पकड़ लिया। लोगों ने बिना कुछ सोचे समझे उसे बुरी तरह पीटना शुरू कर दिया। बेचारा पापा बंदर दर्द से कराह उठा, उसके शरीर से खून बहने लगा। जब लोगों का गुस्सा शांत नहीं हुआ तो उन्होंने उसे उठाकर पास की नदी में फेंक दिया। ये सब देखकर छोटा बंदर बहुत डर गया। वो जल्दी से अपने पापा के पास दौड़ा और उनसे लिपटकर रोने लगा। वो जोर जोर से रो रहा था। पापा बंदर भी दर्द और अपने बेटे की हालत देखकर रो रहे थे। ये दिल दहला देने वाला दृश्य देखकर लोगों का गुस्सा शांत हो गया। उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ। एक मासूम गलती ने सभी के दिल को छू लिया और लोगों को अपनी क्रूरता पर